Assalamu alaikum. Good evening everyone, those who are watching me online. I welcome you all to this online training session. In this training session, we are learning how to learn English language, how to speak English easily. And in that process, we have learned many basic methods of English language, some grammatical lessons. And we completed tenses, parts of speech, and we started modal auxiliaries. As I mentioned in previous session, what is modal auxiliary? Modal auxiliaries are like helping verbs. But believe me, modal auxiliaries are very important. If we divide the whole English language into two categories, so all the sentences are made either in tenses or modal auxiliaries. So whatever you speak, your English sentences are made in these two categories, tenses and modal auxiliaries. Tenses we have discussed many a time. You might have learned tenses in your school, college also, and through books also. And with the help of tenses, you are able to understand the sentences, you are able to read and write the sentences. But as you have doubts and confusion about modal auxiliaries, that is the reason you are not able to speak English fluently. And you have lot of doubts in your mind that which word I should use while speaking. So let me tell you one thing clearly. If you are good at modal auxiliaries, you are good at speaking. So if you want to improve your communicative English, English speaking, you need to understand each and every modal auxiliary and their usage. So as I said, hardly we will learn 14 modal auxiliaries. And these modal auxiliaries are very easy to understand because the sentence structure is same for all the modals. Okay. And the same form of verb we are using, unlike tenses. In tenses, we have to change the form of verb and helping verb all the time. But with modal auxiliaries, you don't need to worry about the different forms of verb. Here you need to use only one form of verb, that is first form of verb. We call it V1. And the structure is same. Subject, modal, V1 and object. Okay. Now, so what is difficult in modal? So the most important thing in modal learning is to understand the usage of modal auxiliary, which modal is used at a particular situation. So here we have some modal auxiliaries, and interestingly, there are many modals which are used for different purposes. Ek modal uske kai alag alag usage ho sakte hai. Jaise for example, humne pichle session mein dekha ki can ka istemal hota hai ability dikhane ke liye, possibility dikhane ke liye aur request karne ke liye. To ye ek hi modal hai, ek hi word hai, lekin kabhi isse ability dikhai jayegi, kabhi isse possibility dikhai jayegi, kabhi isse request ki jayegi. To aap piche previous session mein jaakar dekh sakte ki can ka use kya hai, theek hai? तो इसी तरह अभी तक हमने जो मॉडल्स कंप्लीट किए हैं वो है कैन, मे, कुड, शुड, देन मस्ट और टू. आज हम जो है दो मॉडल्स के ऊपर ज्यादा डिस्कस करेंगे. एक है विल और दूसरा है वुड. इन दोनों का कनेक्शन क्या है ये हमको समझना यहां जरूरी है, ठीक है? तो सबसे पहले लेते हैं विल. वैसे तो विल एक हेल्पिंग वर्ब है और ये टेंसेस में इस्तेमाल होता है, बट उसको यहां मॉडल अक्सरी में इस्तेमाल करने का पर्पज ये है कि आपको समझाया जाए कि पॉसिबिलिटी क्या होती है और सर्टेनिटी क्या होती है, ठीक है? जैसे फॉर एग्जांपल, पॉसिबिलिटी मतलब कि जो काम शक है, जिसके होने के चांसेस है भी और नहीं भी, वो होती है पॉसिबिलिटी. लेकिन जो काम बिल्कुल निश्चित रूप से होने वाला है, 100% हम श्योर है उसके बारे में कि ये होगा, उसको कहते हैं सर्टेनिटी. तो पहला यूज विल का ये है कि विल शोस द सर्टेनिटी, यानी किसी भी काम के होने के चांसेस विल लगभग तय है तो उसके लिए हम विल इस्तेमाल करेंगे. जैसा फॉर एग्जांपल, अगर मैं आज शाम आपको कॉल करने वाला हूं तो मैं कहूंगा आई विल कॉल यू, डोंट वरी. ये क्या हो गया? सर्टेनिटी, श्योर, आई विल कॉल यू, ठीक है? अगर मुझे पूरा श्योर है कि मेरा फ्रेंड तुम्हारी मदद करेगा, पूरा भरोसा है, मैंने उससे फोन पर बात कर ली है, तो मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आपको कहूंगा माई फ्रेंड विल हेल्प यू टुमारो. तो यहां क्या हो रहा है, विल जब इस्तेमाल होगा तो यह दिखाएगा सर्टेनिटी, ठीक है? तो ये सर्टेनिटी क्या है? सर्टेनिटी टेंसेस में आती है, मॉडल में सर्टेनिटी नहीं होती है. मॉडल में हम ज्यादातर पॉसिबिलिटीज की बात करते हैं, ठीक है? तो विल का यहां लाने का मकसद ये है कि आपको समझाया जाए कि सर्टेनिटी क्या होती है, ठीक है? तो विल का पहला इस्तेमाल ये हुआ कि द यूज ऑफ विल शोस द सर्टेनिटी, यानी जो काम निश्चित रूप से होने वाला है और मुझे पूरा भरोसा है उसके लिए मैं विल यूज करूंगा, ठीक है?
अब विल का दूसरा यूज, विल का दूसरा यूज है रिक्वेस्ट बनाना, ठीक है। विल हम इस्तेमाल करते हैं रिक्वेस्ट के लिए, ठीक है। इससे पहले हमने रिक्वेस्ट बनाई, कैन से भी रिक्वेस्ट बनती है, मे से रिक्वेस्ट बनती है, कुड से रिक्वेस्ट बनती है, अब एक विल से रिक्वेस्ट बनेगी और ये एक फॉर्मल रिक्वेस्ट होती है, ठीक है। बहुत सिंपल है और बिल्कुल बनाने में भी आसान है। करना क्या है आपको, जो आपने सिंपल फ्यूचर टेंस का पॉजिटिव बनाया था, बस उसका जो क्वेश्चन है वही रिक्वेस्ट है, हमको सिर्फ उसमें प्लीज ऐड करना है। जैसे फॉर एग्जांपल हम किसी से क्वेश्चन करते हैं कि विल यू कॉल मी टुमारो, तो ये क्या हो गया, ये सिंपल फ्यूचर टेंस का क्वेश्चन है। अब इसको रिक्वेस्ट कैसे बनाएं, सिर्फ आपको प्लीज ऐड करना है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल विल यू प्लीज कॉल मी लेटर, तो ये होगी रिक्वेस्ट, ठीक है। तो यहां पर क्वेश्चन और रिक्वेस्ट में फर्क ये समझिए, अगर प्लीज नहीं है तो वो क्वेश्चन है और अगर प्लीज आ गया तो वो रिक्वेस्ट है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई आपका फ्रेंड है और वो आपके घर नहीं आ रहा है, अगर आपको डाउट है कि वो मेरे घर से होकर जाने वाला है, तो आप क्वेश्चन करोगे विल यू पास बाय माय हाउस, तो ये हो गया क्वेश्चन। लेकिन अगर आपको रिक्वेस्ट ये करनी है कि मुझे रिसीव करने के लिए आ जा प्लीज, तो फिर आप क्या करोगे, आप पहले क्वेश्चन करोगे विल यू पास बाय माय हाउस, वो कहता है यस, तब आप करोगे रिक्वेस्ट, सो विल यू प्लीज पिक अप मी फ्रॉम माय हाउस। समझ में आया आपको, ये है क्वेश्चन और रिक्वेस्ट, ठीक है। तो ये हो गया विल हमारा फिनिश, बहुत सिंपल है समझने के लिए। चलिए उसके बाद का जो मॉडल है वो है वुड। अब वुड क्या है, तो वुड जो है इसके तीन यूजेज है, थ्री यूजेज वी हैव फॉर वुड। ये ऐसा वर्ड है जो आपने कई बार सुना होगा, कई बार देखा होगा, आपने कई बार पढ़ा होगा, लेकिन अक्सर लोग इस वर्ड के इस्तेमाल में कंफ्यूज रहते हैं। आज मैं इंशाल्लाह आपके इस कंफ्यूजन को दूर कर दूंगा कि वुड कैसे इस्तेमाल होता है, WOULD वुड, ठीक है। ये एक मॉडल ऑक्सिलरी है, इसका इंडिविजुअल कोई मीनिंग नहीं है, जब तक ये सेंटेंस में नहीं आता तब तक इसका इंडिविजुअल कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। तो वुड कैसे इस्तेमाल होगा, तो वुड के यहां पर हमारे पास फिर तीन इस्तेमाल है। पहला यूज है इसका जिसको हम कहते हैं कि पास्ट ऑफ विल, यानी ऐसा विल जो पास्ट में आता है। अब हम जैसा जानते हैं विल तो फ्यूचर में आता है, ये कौन सा विल है जो पास्ट में आ रहा है, तो ये आपके समझने के लिए इसको कहा गया है पास्ट ऑफ विल। यानी कोई एक काम था जो फ्यूचर में आप एक पर्टिकुलर टाइम के बाद, एक पर्टिकुलर सिचुएशन के बाद करने वाले थे, फिर चाहे आपने वो किया हो या नहीं किया हो, ठीक है। तो उस काम की जब मैं बात करूंगा तो मैं वहां वुड इस्तेमाल करूंगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल कल आपने मुझसे कहा था कि मैं तुम्हें, कल आपने दोपहर में मुझसे कहा था मैं शाम में तुम्हें फोन करूंगा, ठीक है। अब मैं घर पे था नहीं, मेरा लैंडलाइन फोन था, मैं रात में नहीं था, दूसरे दिन मैं दोपहर में ऑफिस आ गया डायरेक्ट, घर नहीं गया, ठीक है। तब मैं आपसे पूछूंगा कि यू टोल्ड मी यू वुड कॉल मी, तुमने कल कहा था, देखो कहा था ये तो हो गया, तो उसको हमने क्या किया, टेंस में इस्तेमाल किया, यू टोल्ड मी You would call me, तुम मुझे फोन करने वाले थे, समझे आप, यानी जब कहा था उसके बाद होने वाला काम है ये, तो उसके लिए हमने क्या किया, would इस्तेमाल किया, ठीक है। उसी तरह अक्सर इलेक्शन में जब कुछ पॉलिटिशियंस आपके पास आते हैं और वो कहते हैं कि मुझे वोट दे दो, मैं आपकी रोड्स बना दूंगा, ठीक है। आपने उसको वोट दे दिया, वो इलेक्शन जीत गया, पूरे 5 साल निकल गए, आपकी कुछ रोड बनी नहीं, ठीक है। और फिर वो मिनिस्टर, वो जो पॉलिटिशियन है, वो अगले 5 साल बाद फिर आता है और फिर आपको कहता है कि मुझे वोट दो, मैं डेवलपमेंट करूंगा, तब आप उसको उसका स्टेटमेंट याद दिलाओगे और आप सेंटेंस ऐसे बनाओगे कि 5 years अगेओ यू सेड या यू टोल्ड यू वुड कंस्ट्रक्ट द रोड्स इन आर एरिया। क्या कह रहे हो आप, यू सेड यू वुड कंस्ट्रक्ट द रोड्स इन आर एरिया, यानी 5 साल पहले आपने कहा था आप हमारे एरिया के रोड बनाओगे, बनाया क्या, नहीं बनाया। तो वुड का ये इस्तेमाल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट इस्तेमाल है, अक्सर लोग ये वाला सेंटेंस नहीं बनाते, अक्सर जिनको इंग्लिश आती है उसके बाद भी ये सेंटेंस नहीं बनाते क्योंकि वुड का ये इस्तेमाल उनको नहीं समझ में आता है। तो वुड का आपको समझ में आया, कोई ऐसी एक्टिविटी जो पास्ट में एक पर्टिकुलर टाइम के बाद होने वाली थी उसके लिए हम वुड इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे अभी एक प्रॉमिस करता हूं कि आई प्रॉमिस आई विल सेंड यू अ फाइल, ठीक है, पूरा दिन चला गया और फिर 24 घंटे बाद आप वापस ऑनलाइन आते हैं और आप फिर मुझसे सवाल यहां क्या करोगे कि यू प्रॉमिस्ड यू वुड सेंड मी अ फाइल, यानी कल तुमने प्रॉमिस किया था तुम एक फाइल भेजोगे,
ठीक है। तो आई होप आपको ये वुड का पहला इस्तेमाल समझ में आया। चलिए अब इसका दूसरा इस्तेमाल, सेकंड यूज ऑफ वुड, ठीक है। तो वुड का सेकंड यूज जो है वो रिक्वेस्ट के लिए भी इस्तेमाल होता है, एक और एक रिक्वेस्ट, ठीक है। जैसा आप अक्सर देखते होंगे होटल में वेटर आपसे पूछता है, सर व्हाट वुड यू लाइक टू हैव, टी और कॉफी, तो ये एक तरह की रिक्वेस्ट है, ठीक है। किसी से रिक्वेस्ट अगर आपको करनी है तो आप ऐसे कर सकते हो, वुड यू प्लीज हेल्प मी, वुड यू प्लीज ड्रॉप मी टिल माय ऑफिस, वुड यू माइंड इफ आई सिट हियर, वुड यू अलाउ मी टू यूज योर मोबाइल फोन, ठीक है। तो ये वुड एक रिक्वेस्ट के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, ठीक है। वुड के और देखिए और कुछ उसके ऐसे स्पेसिफिक यूजेज ऐसे होते हैं कि जब हम किसी को ये कहना चाह रहे हैं कि आपको बुरा तो नहीं लगेगा मैं अगर ये पूछ लूं, तो वहां वुड इस्तेमाल करेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप किसी को बहुत ही पर्सनल क्वेश्चन पूछ रहे हो और आपको लगता है कि ये क्वेश्चन पूछने से वो अपसेट हो जाएगा, तो आप वहां पर ये फ्रेज इस्तेमाल कर सकते हो कि आप कह सकते हो कि वुड यू माइंड इफ आई आस्क यू अबाउट योर फैमिली, क्या आपको बुरा लगेगा अगर मैंने आपकी फैमिली के बारे में पूछा। तो ये वुड का और एक इस्तेमाल है, ठीक है। तो वुड का दूसरा इस्तेमाल क्या हुआ, रिक्वेस्ट के लिए, ठीक है। चलिए तीसरा इस्तेमाल जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि वुड जो है वो आपको बताता है कि पास्ट में कोई एक हैबिट आपको थी जो आप बार बार करते थे, यानी हम इन शॉर्ट उसको कह सकते हैं कि अ डिसकंटिन्यूड हैबिट, यानी एक काम जो मैं पास्ट में बार बार किया करता था लेकिन अब नहीं करता, तो उस एक्टिविटी को बताने के लिए भी हम वुड इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल व्हेन आई वाज इन स्कूल माय टीचर वुड पनिश मी एवरी डे, जब मैं स्कूल में था मेरी टीचर मुझे पनिश किया करती थी हर दिन, ठीक है। तो यहां पर क्या काम है, ये एक बार की बात नहीं है, बार बार टीचर मुझे पनिश किया करती थी। तो यहां पर वुड का इस्तेमाल करके हम ये बताना चाह रहे कि पास्ट में एक काम बार बार हुआ करता था, जैसे हम कहते हैं मैं ऐसे किया करता था, मैं वैसे किया करता था, ठीक है। तो एक और एक सेंटेंस यहां हम ले लेते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल व्हेन आई वाज इन मुंबई आई वुड विजिट गेटवे ऑफ इंडिया, तो यहां क्या है, जब मैं मुंबई में था मैं गेटवे ऑफ इंडिया विजिट किया करता था। अब जरूरी नहीं कि मैं रोज करता था, हो सकता है मैं हफ्ते में एक बार करता हूंगा या महीने में एक बार करता हूंगा, लेकिन मैं वहां जाया करता था। तो सेंटेंस क्या बनाया हमने, आई वुड विजिट गेटवे ऑफ इंडिया व्हेन आई वाज इन मुंबई, ठीक है। तो ये है वुड का इस्तेमाल कि जो पास्ट की डिसकंटिन्यूड हैबिट की बात करता है, जो काम आप पास्ट में किया करते थे अब नहीं करते, ठीक है। इसी तरह यही इस्तेमाल के लिए एक और एक हमारे पास मॉडल है, उसको हम कहते हैं यूज टू। देखिए एक ही काम बताने के लिए हमारे पास दो मॉडल है, ठीक है, जैसे वुड और यूज टू। यूज टू ज्यादा इस्तेमाल होता है, अगर आपको कोई पास्ट की ऐसी एक्टिविटी बतानी है जो आप पहले बार बार किया करते थे अब नहीं करते, उसके लिए आप यूज टू इस्तेमाल करें, ठीक है। हम सिंपल उसका डेफिनेशन ऐसे दे सकते हैं कि यूज टू वी यूज टू टॉक अबाउट द डिसकंटिन्यूड हैबिट इन द पास्ट, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे लोगों को सिगरेट पीने की आदत होती थी, पहले पीता था अब नहीं पीता है, ठीक है। तो वो ये कहेगा कि आई यूज टू स्मोक अलॉट बट नाउ आई डोंट, ठीक है, यानी मैं पहले बहुत सिगरेट पिया करता था अब नहीं पीता, ठीक है। अगेन कोई ये कह सकता है कि व्हेन आई वाज इन कॉलेज आई यूज टू प्ले क्रिकेट एवरी डे, जब मैं कॉलेज में था हर दिन क्रिकेट खेला करता था, इसका मतलब अब हर दिन नहीं खेलता, ठीक है। किसी और के बारे में आप कह सकते हो कि जैसे फॉर एग्जाम्पल when he was in Aurangabad, he used to visit my office every Sunday, every Monday, every Tuesday, ठीक है, यानी जब वो औरंगाबाद में था मेरा फ्रेंड, तो वो हर संडे मेरे ऑफिस आया करता था, ठीक है। तो आप क्या कह रहे हो यहाँ पे कि when I was in Aurangabad, he used to visit my office every Sunday, ठीक है। तो ये है used to, जो कि ये बता रहा है कि कोई ऐसा काम जो पास्ट में मैं किया करता था लेकिन अब नहीं करता, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के तीन मॉडल ऑक्सिलरीज जो हमने आज सीखा। आई होप यू विल लर्न दीज मॉडल्स एंड यू विल प्रैक्टिस दिस, एंड व्हेन यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन डायरेक्टली सेंड मी द मैसेजेस एंड आई विल क्लियर योर डाउट्स एंड योर क्यूरीज। सो विल स्टॉप हियर फॉर टुडेज दिस session of English learning. I hope it will help you and you will improve your communication in English language. Thank you so much. All the best.